अस्सलाम वालेकुम। आज ये हमारे पास एक मसला आया है पोलराइजर शीट का। इसको हम व्यू पेपर कहते हैं। ये उतर गया हुआ है। ये दुकानदार भाई हमारे पास लेके आए हैं। वो कहते हैं भाई ये अक्सर व्यू पेपर उतर जाता है, तो इसका क्या हल है, इसका क्या ऐसा तरीका लगाया जाए कि जिससे ये व्यू पेपर ना उतरे। तो आसान सा हल है। ये ओरिजिनल एलसीडी का ही ज़्यादातर उतरता है, क्योंकि ओरिजिनल एलसीडी के साथ जो गम लगी होती है जिसके साथ ये पैनल फिट करते हैं, उस गम को हम अच्छे तरीके से रिमूव नहीं करते, उसको अच्छे तरीके से साफ नहीं करते। तो फिर हम जब ग्लास रिमूवर वायर के साथ ग्लास उतारते हैं तो इसका व्यू पेपर जो पोलराइजर शीट है वो उतर जाती है। अब ये है कि इसकी ब्लैक गम जो है वो ब्लेड के साथ हम अच्छे तरीके से साफ करें और फिर हम ग्लास रिमूवर वायर के साथ इसका ग्लास उतारें तो